मिस्टर जगबली जी, आप कहां पर हैं? आपका फोन की घंटी बहुत ही देर से बज रहा है। कृपया आप जल्द से जल्द फोन उठाइए। किसी को जरूरी बात करना है आपसे। मिस्टर जगबली प्लीज पिकअप द कॉल। किसी ने आपको तहे दिल से याद कर रहा है मिस्टर जगबली। कृपया आप जहां कहीं भी हो जल्द से जल्द फोन उठाइए। किसी को अर्जेंट बात करना है आपसे। मिस्टर जगबली जी प्लीज पिकअप द कॉल।